लायरबर्ड इस दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। ये पक्षी केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इस पक्षी को बीना पक्षी के भी नाम से जाना जाता है क्योंकि इनके नर पक्षियों की पूंछ बीना के आकार की होती है। इस पक्षी की खास बात तो ये है कि ये नकल करने में बेहद कुशल होता है। ये इतना कुशल होता है कि एक दूसरे पक्षियों जैसे गाने, कुत्ते के भौंकने तथा कार के हॉर्न की भी नकल कर लेता है। इसलिए ये बेहद खास है। इस कारण लोग इसे दूर दूर से देखने के लिए आते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।